फ्रेंड्स, यह हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड द्वारा डेवलप करा जाइथिबा हलुका लड़ुआ विमान तेजस। यह भारतर द्वितीय स्वदेशी निर्मित सुपरसोनिक फाइटर जेट अटे। 1983 रे इंडिया गवर्नमेंट द्वारा एलसीए प्रोग्राम रे निर्णय करा जाइथिला जे पुराना हेउथिबा एयरक्राफ्ट गुडी को रिटायर करी ता स्थान रे भारत निर्मित फाइटर जेट को रिप्लेस करबा पई। तेणु 2003 रे तत्कालीन प्रधानमंत्री श्रीजुक्त अटल बिहारी वाजपेयी यही विमान को तेजस नाम दे ऑफिशियली अनाउंस करी भारतीय वायुसेना रे शामिल करथिले। वर्तमान भारतीय वायुसेना 37 तेजस सेवार रही। आगक यार संख्या बढ़िवार संभावना रही कारण भारतीय वायुसेना रिसेंटली ऑर्डर दे सारी। वायुर ध्वनि ठारू 1.5 गुण अधिक स्पीड रे जाउथिबा तेजसर टॉप स्पीड 2205 किलोमीटर प्रति घंटा जहाँकि 3000 किलोमीटर पर्यंत ट्राभेल करिपारे। अनेक प्रकार सुविधार परिपूर्ण चतुर्थ पीढ़ीर यह विमान सिंगल सीट और सिंगल जेट इंजिन लगी। वीडियो जदि पसंद होता है तेज लाइक शेयर करने संगे संगे सब्सक्राइब करने को भूलु नहीं।